इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको सर्दी जुकाम हो गया उसके साथ आपको खांसी भी है तो उसमें डॉक्टर द्वारा कौन सी मेडिसिन आपको दी जाती है। अगर आपको नॉर्मल सर्दी जुकाम है तो उसमें लिवोसिट्रिजिन दी जाती है। अगर आपको कुछ ज्यादा एक सर्दी जुकाम है तो उसके साथ लिवोसिट्रिजिन के साथ आपको मोन्टेलुकास का कॉम्बिनेशन दी जाता है। अगर आपको खांसी बहुत ही ज्यादा है तो उसमें कुछ सिरप दी जाती है, जैसे कि टस्क्यू डीएक्स हो गया, टस्क्यू एलेक्स हो गया, अस्थाकाइन हो गया। तो ये कुछ ऐसी मेडिसिन और सिरप है जो सर्दी जुकाम में दी जाती है। अगर आप ओवर द काउंटर लेने जाओगे तो आपको ओवर द काउंटर भी आपको मेडिसिन मिल जाएगी, तो आप इसको यूज कर सकते हैं दिन में 2 बार या दिन में 3 बार। आपकी पोजीशन कैसी है सर्दी जुकाम की और खांसी की उसके हिसाब से ली जाती है। आपको वो आपका डॉक्टर या आपका फार्मासिस्ट आपको बता देगा। थैंक यू।